निकाल के फेंक दूंगा। रियांश इस सब गाड़ी को क्या करेगा तुम? रोड बनाया है। कहाँ रोड बनाया है? एप्पल। ये रोड बनाया है? हाँ। ये तख्ता रख के रोड बनाया है? पहले ही गाड़ी। कौन गाड़ी रखेगा? ये गाड़ी? हाँ, लाइन लाइन से। लाइन से रोड कौन बना दिया है? कौन बताया इससे रोड बनता है? आपने बनाया। आपने बना लिया है? तो रोड पे कौन गाड़ी चलेगा? ये गाड़ी। अब वो बड़का थार से नहीं चलेगा, ये थार सा चलेगा। और ये मास्टर कार, ये फरारी कार, और ये आरसी कार, ये आरसी ट्रक, ये सब नहीं चलेगा इसके ऊपर? चल जाएगा। नदी में चलाओ तो। चलो सब गाड़ी के ऊपर रखो, रोड पे लाइन से रखो तो। नदी में गिर गया। चलो लाइन से रखो तो सब गाड़ी के रोड पर। चलो चलाओ नहीं, लाइन से रखो उस पे, सब गाड़ी अट जाएगा उस पे। ये नदी में गिरा। अरे नदी में नहीं गिराओ, इसके ऊपर रखो, रोड पे रखो सब गाड़ी। ठीक है। चलो आरसी ट्रक के रखो पहले। आरसी ट्रक? हाँ आरसी ट्रक। कौन है इसमें से आरसी ट्रक? कौन है दिखाओ तो। ये है, ये आरसी ट्रक है। हाँ तो चलो इसके अति रखो तो रोड पे, नया न्यू हाईवे रोड बना है उसके ऊपर रखो। चलो रखो रखो जल्दी रखो। पुल टूटने वाला है अब। हाँ हवा से। हाँ चलो रखो, लाइन से लगा। लाइन से रखो, लाइन से। हाँ हवा। चलो और यहाँ पे थार चलाया है। और कौन गाड़ी रखा है वो पुल अति रोड पे, नया रोड पे? ये कौन गाड़ी है? स्टंट कार है का? हाँ। स्टंट कार भी लाया है। हाँ। ये तो बहुत खतरनाक स्टंट कार रखा है तुम। और ये वाला, ये कौन कार है? ये थार है का? महिंद्रा थार है। और आरसी ट्रक कहाँ रखा है? ओ यहाँ पे है आरसी ट्रक। ये स्टंट कार यहाँ पे है, और फरारी यहाँ पे है। पूरा रोड बन गया। ये थार रॉक्स। और तुम्हारे पास तो रोड भर गया पूरा, और ये गाड़ी को कहाँ रखेगा फिर? ये गाड़ी को कहाँ रखेगा? चलो पुल के नीचे रखो, इस पुल के नीचे रखो ये गाड़ी। चलो रखो इसके नीचे। चलो हाँ इसके नीचे रख दो। और एक और है। चलो चलो एक थार को पुल के ऊपर रख दो, जगह है यहाँ पे देखो तो। चलो रखो तो उसके ऊपर। और रोड भी बना है और पुल भी बना दिया है। ये तो बहुत खतरनाक गाड़ी बनाया है तुम। मेरा आपने सीख लिया। चलो चलो रखो रखो इसके ऊपर। चलो पुल बन गया है। उधर से गिरेगा तो रियांश उड़ जा रहा है। कैसे उड़ रहा है? रुको रुको दिखाओ दिखाओ। उधर से जाओ के उड़ाओ, वो वारी से उधर से उड़ाओ। उधर से हमारा नहीं दिख रहा है। चलो उधर से उड़ाओ, उधर से उड़ाओ ना, हमारा नहीं दिख रहा है। अरे उधर से उड़ाओ ना, उधर से नहीं दिख रहा है। हाँ उड़ाओ। चलो उड़ाओ, कस के उड़ाओ। चलो ये उड़ गया, पुल के नीचे चल गया। न्यू गाड़ी सब नीचे चल गया। अब और गाड़ी बेचा है। और गाड़ी है। जल्दी जल्दी रखो, जल्दी जल्दी। चलो जल्दी जल्दी, चलो जल्दी नीचे, जल्दी जल्दी रखो। चलो सब गाड़ी के रखो तो जल्दी जल्दी नीचे। चलो जल्दी जल्दी रखो। चलो चलो चलो। अरे अरे सब गाड़ी उलट गया, उलट गया। पुल बन सब गाड़ी उलट गया तुम्हारा। इसके ऊपर देखो तो ये सब भी उलट गया।